अपनी बेटी को भी तो देखो छोटे कपड़े कैसे पहनती है, दूसरों की बेटी तो बड़ी रंडी लगती है तुम्हें। है? रुको जरा, सबर करो। आंटी तुझे बता नहीं रही है, तुझे समझा रही है कि आंटी तुझे बता नहीं रही है, तुझे समझा रही है। और छोटे कपड़े पहनने वाली लड़कियों की हर जगह गांड मारी जा रही है। क्या सोच है रे तेरी। शाबाश बेटा।